So good morning to all you students. We in the last lecture started with the theory of natural law, I think, and in that we discuss how the natural law theory started and how it originated in that. And so it is a theory of a very search of mankind, you can say, because when there was no any particular norms, laws, or the a very civilized society, from that particular point this theory is actually recognized. And so this theory is actually known as the search of mankind. And so natural law theory is basically, it relates to the set of principles of human conduct. Jo hum human conduct ki baat karte hain to usse relate karti hai natural law theory. और इसका जो बेसिक है वो ह्यूमन रीज़न है, और यू कैन से द डिवाइन रीज़न, बिकॉज इन द लास्ट लेक्चर आई टोल्ड यू दैट यू हैव टू सी दिस थ्योरी फ्रॉम थ्री आस्पेक्ट, नेचुरल लॉ विथ डिवाइन रीज़न, नेचुरल लॉ विथ ह्यूमन रीज़न, एंड द चेंजिंग कंटेंट ऑफ नेचुरल लॉ. नाउ इन दिस थ्योरी हैज राइटली सेड दैट इट इज़ बेस्ड ऑन द रीज़न, एंड रीज़न इज़ द nothing but the capacity of a human being to think or to evaluate the things, and on that basis they can take the decisions. And so the natural law theory is inherent in the nature of man and society. So jahan tak natural law theory ki study hum karte hain, so we have to study the reason of a human being. And so natural law theory is not dependent on any legislative principles or जो कि other institutional mechanisms है उसके ऊपर natural law theory based नहीं है. तो natural law theory we have to see from the point of that human reason, जो कि time and again develop होते हैं from the practices. Now जहाँ तक followers की बात हम करते हैं natural law theory, all the followers of this theory believe that the human conduct is governed by or derived from certain moral principles. जो भी हम conduct करते हैं वो regulate होता है कुछ ऐसे ethical moral principles से, जो principles universal होते हैं, जो कि एक ही time पे सबको applicable होते हैं. And these are the objective moral principles, and these principles can be discovered, can be ascertained with the help of our rationality. जो हमारी rationality है उससे हम इसको discover करते हैं, उससे हम इसको find out करते हैं. And so जो moral principles जो है, जो कि product of human mind है, human reason है, on that basis the theory of natural law we have to see. जैसे मैंने आपको बोला कि morality change from person to person, society to society. तो जैसे circumstances होते हैं वैसे morality भी change हो सकती है. So a person who is trying to stole a property, he is having the moral principles of his own at that particular point. But according to the society, according to the norms what settle in the society, that action of that person is illegal because he is committing a particular act which is a immoral act jo humne decide kiya hai. To kuch moral principles hote hain jo ki human reasons se decide hote hain, jo society ek particular parameter set karti hai ki ye hame karna chahiye, ye hame nahi karna chahiye, use hum morality bolte hain. और ये मोरालिटी जो होती है वो टाइम टू टाइम चेंज होती रहती है. और इसलिए मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बोला कि द देन सोसाइटी दे एक्सेप्टेड सर्टन प्रैक्टिसेस, दोज प्रैक्टिसेस दे वेयर अगेंस्ट द फंडामेंटल राइट्स, बट एट दैट टाइम दोज प्रैक्टिसेस वेयर राइटली एडप्टेड एक्सेप्टेड बाय द सोसाइटी. व्हाई दे एक्सेप्टेड? बिकॉज that was the moral standards, or that was the very norms which is based on the morality of the then society.
एंड सो दे एक्सेप्टेड. एंड सो जब भी हम थियोरी ऑफ नेचुरल लॉ को अंडरस्टैंड करते हैं, वी हैव टू सी दैट मोरालिटी एंड जस्टिस दे आर द बेसिक प्रिंसिपल्स, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, जिससे ये ह्यूमन कंडक्ट जो है वो गवर्न किया जा सकता है, रेगुलेट किया जा सकता है. एंड इसलिए जो भी मैन मेड लॉज है, जो भी ह्यूमन मेड लॉज है, दैट शुड बी इन कन्फर्मिटी विद दिस पर्टिकुलर मॉरल स्टैंडर्ड्स और मॉरल प्रिंसिपल्स. ये बेसिक थीम है जिसे हम नेचुरल लॉ थ्योरी बोलते हैं. अगर ये जो मैन मेड लॉ है, पॉजिटिव लॉ है, वो अगर उस पर्टिकुलर मॉरल स्टैंडर्ड से कंसिस्टेंट नहीं है, तो इट इज़ अ प्लेन ऑब्लिगेशन ऑन द सोसाइटी दैट दे शुड थ्रो अवे सच पर्टिकुलर लॉज. तो ये मॉरल स्टैंडर्ड्स, मॉरल नॉर्म्स जो होते हैं, जो हम बोल रहे हैं कि ये ह्यूमन रीजन से डेवलप होते हैं, तो ये एक्चुअली वेयर वी फाइंड दिस. तो वी फाइंड दिस इन योर कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ बुक्स. जैसे आपने लर्न किया कि राइट टू इक्वालिटी इज़ द फंडामेंटल राइट अंडर आर्टिकल 14 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. तो ये 14 जो आर्टिकल आपको राइट टू इक्वालिटी देता है, ये इक्वालिटी यूनिवर्सल रूल है, यूनिवर्सल नॉर्म है, इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी रिलीजन, एनी रेस और एनी काइंड ऑफ सच पैरामीटर्स ऑफ डिफ्रेंशिएशन और डिस्क्रिमिनेशन. राइट टू इक्वालिटी प्रिवेल्स ओवर ऑल. और इसलिए ये प्री मॉरल है. प्री मॉरल का मतलब है कि जब ये एग्जिस्ट में ही नहीं था कोई भी, तब से रूल ऑफ इक्वालिटी रिकॉग्नाइज होता है. एंड ये नॉर्म जो है ये नेचुरल लॉ से आया है, और इसलिए हम इसको प्री मॉरल बोलते हैं, जो कि यूनिवर्सल मैनर में ऑल द ह्यूमन बीइंग्स दे हैव टू एक्सेप्ट द एग्जिस्टेंस ऑफ दिस पर्टिकुलर रूल ऑफ इक्वालिटी. और इसलिए कुछ मॉरल स्टैंडर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि हम एज अ बेस ऑफ द दैट पर्टिकुलर ह्यूमन रीजन उसे एक्सेप्ट करते हैं, एंड दे आर अबव दैट पॉजिटिव लॉ, अबव दैट मैन मेड लॉ. और इसलिए तो हम बोलते हैं कि जब भी पार्लियामेंट कोई भी लॉ बनाता है, पार्लियामेंट मस्ट इनैक्ट सच लॉ विच आर कंसोनेंस और इन कंसोनेंस विथ मॉरल स्टैंडर्ड्स, एंड दैट इज इन कंसोनेंस विद द नेचुरल लॉ और नेचुरल राइट्स. अगर कोई भी लॉ ऐसा है जो कि नेचुरल राइट्स से या नेचुरल लॉ से डेविएट करता है, तो सोसाइटी उसको एक्सेप्ट नहीं करती है. व्हाई फार्मर्स दे आर प्रोटेस्टिंग अगेंस्ट द गवर्नमेंट इन रिगार्ड्स विद द फार्म लेजिस्लेशन. वी हैव टू एक्सेप्ट दैट व्हेन द मोरालिटी एंड द पॉजिटिव लॉ, दैट इज द मैन मेड लॉ, दे आर कन्फ्रंटिंग विथ ईच अदर, एंड सोसाइटी इज एक्सपेक्टिंग दैट द लॉ मस्ट बी ड्यू, द लॉ मस्ट बी फेयर, द लॉ मस्ट बी रीजनेबल. इफ लॉ प्रोवाइड्स अ डिस्क्रिमिनेशन, इफ लॉ इज अ इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सप्लॉयटेशन, देन इट इज अ ऑब्लिगेशन ऑन द पार्ट ऑफ द सोसाइटी दैट दे कैन एजिटेट, दे कैन प्रोटेस्ट अगेंस्ट सच पर्टिकुलर बैड लॉ. तो ये थ्योरी का बेस है कि जिसके ऊपर ये थ्योरी जो है हम स्टडी करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं. इन लास्ट लेक्चर आई टोल्ड यू, ग्रीक सिविलाइजेशन हो या रोमन एंशंट पीरियड हो, दैट वाज द वेरी ओरिजिन ऑफ द थ्योरी ऑफ नेचुरल लॉ. और उसमें हम अंडरस्टैंड करते हैं फ्रॉम द प्लेटो, फ्रॉम द अरिस्टोटल, ये थ्योरी जो है आइडियलिस्टिक मैनर में ये ऑथर्स ने वहाँ पर डेवलप की है. एंड सो you can take the period of 16th century or 18th century. These are the very periods in which this theory has developed very effectively, and these authors, they basically contributed in the development of this particular theory of natural law. So ye nature hai, universe hai, jisne kuch high values ya higher standard, higher moral standards हमें यहाँ पे दिए हैं. एंड नेचर एक्सपेक्ट करता है कि यू हैव टू अदेयर
to all those values and all those higher moral standards what recognized by the nature itself. And tabhi jo human society hai वो एक इफेक्टिव मैनर में, आइडियल मैनर में वहाँ पे डेवलप हो सकती है, देखी जा सकती है. एंड सो द ओरिजिन ऑफ नेचुरल लॉ थ्योरी, इफ़ यू वांट टू सी दैट, यू हैव टू सी द दीज पर्टिकुलर ऑथर्स कॉन्ट्रीब्यूशन इन द थ्योरी ऑफ दिस पर्टिकुलर नेचुरल लॉ. नाउ जो सेंट्रल नोशन है फॉर दिस पर्टिकुलर नेचुरल लॉ थ्योरी और द सेंट्रल आइडिया ऑफ दिस नेचुरल लॉ थ्योरी, तो इसमें हम अंडरस्टैंड करते हैं कि लॉ कंसिस्ट ऑफ रूल्स और प्रिंसिपल्स विच इज और विच शुड बी कंसोनेंस और विच शुड बी इन कंसिस्टेंट विद द मॉरल स्टैंडर्ड्स. सो मॉरल स्टैंडर्ड्स क्या है? तो अगर अ पुलिस ऑफिसर इज हैविंग अ राइट टू अरेस्ट एंड दिस इज अ पॉजिटिव लॉ, दिस इज अ मैन मेड लॉ which is provided maybe in the CRPC or the penal laws, and this is a power which is recognized with that police officer, but moral standards require that the police officer must exercise that power in due course. In due course ka matlab kya hai? Without any discrimination with that person, the police officer supposed to exercise his power of arrest. Now ye jo due course hai, ye universal phenomena hai. ये आप बोल सकते हैं कि एक हाईएस्ट मॉरल स्टैंडर्ड है जो कि नेचुरल लॉ से हमें मिलता है, दैट यू शुड नॉट डिस्क्रिमिनेट विथ वन पर्सन अगेंस्ट द अनदर पर्सन. तो आप पॉलिटिशियन है इसलिए उसको अच्छे से ट्रीट कर रहे हैं, एंड व्हेन यू आर हैंडलिंग द सेम ट्रांजैक्शन विद द कॉमन मैन, यू आर मैन हैंडलिंग एक्चुअली विद दैट पर्टिकुलर पर्सन. अगर इस मैनर में वहाँ पर आप पावर एक्सरसाइज करते हैं, so it is a negation of that particular morality which is a base of that due course of law, jo hum bolte hain reasonable hai, just hai and fair hai. to central idea jo hai natural law theory ka, wo central idea bolta hai ki law consists of rules or principle in consonant with the objective moral standards which depend upon the essential nature of the universe. और ये जो ऑब्जेक्टिव मॉरल स्टैंडर्ड है और ऑब्जेक्टिव मॉरल प्रिंसिपल है, वो ह्यूमन रीजन से हम असर्टेन करते हैं. व्हाई वी आर सेइंग अगेन एंड अगेन ह्यूमन रीजन? बिकॉज देर आर सो मेनी लिविंग क्रिएचर्स ऑन दिस प्लैनेट, बट ह्यूमन बीइंग्स दे आर डिफरेंट फ्रॉम ऑल दोज लिविंग क्रिएचर्स. व्हाई वी आर डिफरेंट फ्रॉम अदर लिविंग क्रिएचर्स? बिकॉज वी हैव द सेंस ऑफ थिंकिंग, हमारे पास सोचने का एक तरीका है, हमारे पास रीज़न है, इसी चीज़ को हम इवेल्युएट कर सकते हैं, किसी चीज़ को हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, असर्टेन कर सकते हैं और उसके ऊपर हम डिसीजन ले सकते हैं, कौन सी चीज़ हमें करनी चाहिए, कौन सी चीज़ नहीं करनी चाहिए. इसका इवेल्युएशन करने की जो पावर है, ये सिर्फ एंड सिर्फ ह्यूमंस को नेचर ने दी है. And when we understand the human beings with that human reason, morality originates from that human reason. And human reason jo act karta hai, wo according to circumstances, according to that particular time, according to situation, human reason act karta hai. So human reason jab act karta hai, and they are creating such moral standards, or they are ascertaining such moral standards, they have to see that they are in conformity with the that particular natural law. So jo natural law hai uske sath ya uske consistent wo aise moral standard ko ascertain kar rahe hain. So the morality is not that woman should be on that fire, jaise maine last time aapko example diya sati ka. So ye morality nahi ho sakti hai ki jisme you are forcing that woman to jump in that particular fire. So that is against the natural law. Kyunki natural law to bol raha hai equality. Natural law to bolta hai right to life. Natural law to bolta hai non-discrimination of individual with another individual. To ye kuch basic principles hai jo hum bolte hai moral standards hai jisse ye natural law jo hai ye develop hota hai. To we have to understand
दैट द पॉजिटिव लॉज और द मैनमेड लॉज. पॉजिटिव लॉज कौन से हैं? जो लेजिस्लेशन तैयार करता है या डेलीगेटेड लेजिस्लेशन से आते हैं या दूसरे जो अथॉरिटीज़ है जिसको हमने पावर दिया है टू मेक द लॉज. ऑल दोज पॉजिटिव लॉज दे मस्ट बी इन कन्फर्मिटी विद द मॉरल स्टैंडर्ड्स. और ये मॉरल स्टैंडर्ड्स क्या है? जिसे हम बोलते हैं ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, जिसे हम बोलते हैं रीज़न, और जिसे हम बोलते हैं अ वेरी यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स विच इज़ एप्लीकेबल टू ऑल इंडिविजुअल्स इन इक्वल मैनर. तो ये कुछ ऐसे नॉर्म्स हैं जो इसी रिलीजन से भी ऊपर है, किसी पर्टिकुलर पैरामीटर्स, किसी क्राइटेरिया जो ह्यूमन एजेंसी ने तैयार किया है, दे आर अबव दैट पर्टिकुलर क्राइटेरिया. एंड इन दैट सेंस वी हैव टू अंडरस्टैंड दीज पर्टिकुलर मॉरल हायर स्टैंडर्ड नॉर्म्स. एंड सो अकॉर्डिंग टू द दिस पर्टिकुलर नेचुरल लॉ थ्योरी, जो भी आइडियालॉजी ये डेवलप की गई है या जो भी जुरिस्ट इसमें कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, वो ये मानते हैं कि देर आर सर्टन एक ऑब्जेक्टिव एंड एब्सोल्यूट प्रिंसिपल्स ऑफ मोरालिटी. एंड इन दैट वे दे आर अंडरस्टैंडिंग लॉ एंड मोरालिटी जो है वो कभी सेपरेट नहीं की जा सकती, दे आर वन एंड द सेम. तो जब भी आप नेचुरल लॉ थ्योरी को अंडरस्टैंड करते हैं, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर प्रिंसिपल दैट लॉ एंड मोरालिटी दे आर वन एंड द सेम, दे आर इनसेपरेबल. मतलब वो सेपरेट नहीं किए जा सकते, वो सीवियर नहीं किए जा सकते. तो जब भी आप लॉ को रीड करते हैं, यू हैव टू सी दैट देर इज़ अ मोरालिटी इन दैट पर्टिकुलर लॉ. सो द रूल्स ऑफ पनिशमेंट. सो आज की डेट में हमने रूल्स ऑफ पनिशमेंट को इन डिफरेंट मैनर अंडरस्टैंड किया है. जैसे पहले की सोसाइटी टिट फॉर टैट, ये रूल ऑफ पनिशमेंट था. लेकिन बाद में हमने इसमें क्या किया, चेंज किया, रिफॉर्म किया. और आज की डेट में आप क्या करते हैं, क्रिमिनल है उसको अगर पनिश करना है तो यू आर थिंकिंग इन अ रीजनेबल मैनर. उसमें रिफॉर्म हो सकता है क्या, उसके सरकमटेंसेस क्या थे, ऑल दीज आर द इंक्वायरी व्हाट वी आर कंडक्टिंग इन दैट पर्सन्स और व्हाइल डिसाइडिंग द पनिशमेंट फॉर दैट पर्सन. और ये कहाँ से आता है, ये ह्यूमन रीज़न से आता है. ये जो लॉ हम बना रहे हैं विथ दैट ह्यूमन रीज़न हम वो डेवलप कर रहे हैं. एंड फॉर दैट द वेरी बेस ऑफ थ्योरी ऑफ नेचुरल लॉ इज़ नथिंग बट दैट स्टैंडर्ड्स और दैट मॉरल स्टैंडर्ड्स विच डिस्कवर बाय द ह्यूमन रीज़न. और ये स्टैंडर्ड जो है वो सोसाइटी टू सोसाइटी डिफर करते हैं, टाइम टू टाइम ये चेंज होते रहते हैं. बिकॉज मोरालिटी इज़ नॉट अ स्टैटिक फिनोमिना, इट कीप्स ऑन चेंजिंग. जैसे पहले हमने मैरिज इंस्टीट्यूशन को अंडरस्टैंड किया इन इंडिया, बेसिकली दैट द हस्बैंड एंड वाइफ दे हैव टू लिव टुगेदर फॉर द एंटायर लाइफ. सो आपकी जो एंटायर लाइफ है तो उसमें आपको एक साथ रहना ही पड़ेगा, बिकॉज दैट इज़ अ वेरी मोरालिटी ऑफ द देन सोसाइटी. लेकिन आज की मोरालिटी क्या बोलती है कि विदाउट मैरिज ऑल्सो वी कैन लिव टुगेदर. तो उसके लिए मैरिज होना ही चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है. तो यू आर नाउ रिकॉग्नाइजिंग स्लोली एंड ग्रेजुअली द लिविंग रिलेशंस ऑल्सो, एंड दैट इज़ द चेंजिंग कंटेंट ऑफ टूडेज मोरालिटी. तो हो सकता है कि आने वाली सोसाइटी में नॉर्मली इसको देखा जाएगा कि यस एवरीबडी इज़ हैविंग अ राइट टू लिव विथ ईच अदर और कोहैबिट विथ ईच अदर, एंड देर इज़ नो नीड ऑफ सच पर्टिकुलर क्राइटेरिया ऑफ मैरिज. सो मोरालिटी कीप्स ऑन चेंजिंग, एंड अकॉर्डिंग टू दैट मोरालिटी, अकॉर्डिंग टू द नॉर्म्स ऑफ द सोसाइटी, द लॉ मस्ट चेंज इट्स सेल्फ. एंड दैट इज समथिंग वॉट वी आर अंडरस्टैंडिंग एज अ वेरी नेचुरल लॉ. नाउ इन द थियोरी ऑफ नेचुरल लॉ वी अंडरस्टैंड दैट नेचुरल लॉ कुछ अज्यूम करता है, कुछ चीज़ों को नेचुरल लॉ एज्यूम करता है. और इसके लिए नेचुरल लॉ ये अंडरस्टैंड करता है कि एक आइडियल ऑर्डर होनी चाहिए जो सोसाइटी को रूल करेगी, सोसाइटी को गवर्न करेगी. एंड सो ये जो आइडियल ऑर्डर होती है ये नेचर आपको देता है. तो ये कुछ अजम्पशन है जो नेचुरल लॉ वहाँ पे डेवलप करता है. तो देर इज़ अ आइडियल ऑर्डर ऑफ अ मैन और सोसाइटी शुड लिव इन दैट आइडियल ऑर्डर, एंड दैट आइडियल ऑर्डर इज़ नथिंग बट द प्रोडक्ट ऑफ द नेचर, जो नेचर आपको वहाँ पे
डिसाइड करके देता है। नाउ जहाँ तक ह्यूमन रीज़न की बात हम करते हैं, तो ह्यूमन रीज़न जो है वो एक बेसिक कैरेक्टरिस्टिक है ऑफ ह्यूमन बीइंग्स। तो ह्यूमन बीइंग्स बेसिकली नोन फॉर दैट ह्यूमन रीज़न, एंड सो इन दिस पर्टिकुलर थियरी ऑफ नेचुरल लॉ ह्यूमन रीज़न इज ऑल्सो अ वेरी सेंटर नोशन, जिसके बेसिस पे ये नेचुरल लॉ थियरी जो है वो वहाँ पे डेवलप होती है। नेचुरल लॉ थियरी ये भी प्रिज्यूम करता है कि जो पॉजिटिव लॉज होते हैं, जो मैनमेड लॉज होते हैं, वो मैनमेड लॉज दे शुड बी इन कन्फर्मिटी विद द नेचुरल लॉ। अगर वो मैनमेड लॉ नेचुरल लॉ से कंसिस्टेंट नहीं है, दे आर कॉन्ट्राडिक्टिंग विद द नेचुरल लॉ, देन सच लॉज कैनॉट बी टेकन इनटू दैट पर्टिकुलर सिस्टम, और वो लॉज जो होते हैं वो हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं जो कि नेचुरल लॉ से डेविएट करते हैं, जो कि ऐसे हैं जो कन्फ्रंट करते हैं विद द नेचुरल लॉ इट्सेल्फ। नाउ व्हेन वी अंडरस्टैंड द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ, उसमें कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक या एडवांटेजेस इसके जो है उसको अगर हम इन शॉर्ट अगर असर्टेन करते हैं, तो इसका जो मेन थीम है ये बोलता है कि देर आर कॉमन मॉरल प्रिंसिपल्स। कुछ बेसिक मॉरल प्रिंसिपल्स है जिसके बेसिस पे ये नेचुरल लॉ थ्योरी डेवलप हुआ है। एंड सो व्हेन वी अंडरस्टैंड द थ्योरी ऑफ नेचुरल लॉ, यू हैव टू अंडरस्टैंड सच पर्टिकुलर कॉमन मॉरल प्रिंसिपल्स। अभी ये कॉमन मॉरल प्रिंसिपल्स से हम क्या अंडरस्टैंड करते हैं? मनेका गांधी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया। मनेका गांधी जब उसका पासपोर्ट फॉरफिट किया जाता है, शी कंटेंटेड बाय फाइलिंग अ रिट पिटीशन इन द सुप्रीम कोर्ट, दैट इज द वॉयलेशन ऑफ राइट टू इक्वालिटी एंड ऑन द ग्राउंड ऑफ प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस शी क्लेम डायरेक्टली इन द सुप्रीम कोर्ट, एंड शी फाइल दैट रिट पिटीशन अगेंस्ट द गवर्नमेंट, अगेंस्ट द पासपोर्ट अथॉरिटीज। नाउ पासपोर्ट अथॉरिटीज दे आर एक्टिंग एज पर द पॉजिटिव लॉ इन अ पॉजिटिव मैनर। सो जो पॉजिटिव लॉ है, मैनमेड लॉ है, उसको पॉजिटिवली वो वहाँ पे जो उसने ऑर्डर दिया है, उस लॉ ने जो उनको कमांड दिया है, दे आर एक्चुअली एक्टिंग एज पर दैट पॉजिटिव लॉ वाइल फॉरफिटिंग द पासपोर्ट ऑफ मनेका गांधी। एंड बिकॉज ऑफ दैट दे कंटेंडेड, पासपोर्ट अथॉरिटी इन द सुप्रीम कोर्ट कंटेंडेड दैट वी डिडंट वायलेटेड एनी लॉ, वी एक्चुअली अबाइड द वेरी मैंडेट कमांड ऑफ दैट पर्टिकुलर लॉ बाय फॉरफिटिंग द पासपोर्ट ऑफ मनेका गांधी। बट इन दिस केस सुप्रीम कोर्ट फर्स्ट टाइम रिकॉग्नाइज द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ एंड दे सेड दैट एवरी लॉ नॉट नेसेसरीली फॉलोइंग द वेरी मॉरल स्टैंडर्ड्स वॉट इज डिराइव फ्रॉम द नेचुरल लॉ। आप जब पॉजिटिव लॉ को देखते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि सारे ही मैनमेड लॉ पॉजिटिव लॉ जो मॉरल स्टैंडर्ड हम सेट करते हैं उसको फॉलो करते हैं, उसको अधेयर करते हैं। एंड बिकॉज ऑफ द एक्शंस ऑन द पार्ट ऑफ पासपोर्ट अथॉरिटी इट इज़ क्लियरली अंडरस्टूड दैट दे डिडंट फॉलो द ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ वाइल फॉरफिटिंग द पासपोर्ट ऑफ मनेका गांधी। वॉट इज ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ? दैट ऑडी अल्टरम पार्टेम इज द ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। कोई भी ट्रांजैक्शन, कोई भी एक्शन जब आप इनिशिएट करते हैं तो आपने फेयर अपॉर्चुनिटी ऑफ हेयरिंग वो वहाँ पे देना चाहिए। एंड पासपोर्ट अथॉरिटी विदाउट गिविंग एनी नोटिस, विदाउट रिकॉग्नाइजिंग द राइट ऑफ ऑडी अल्टरम पार्टेम ऑफ मनेका गांधी, दे कैनॉट फॉरफिट द पासपोर्ट ऑफ हर। तो इसका मतलब क्या है कि ये यूनिवर्सल नॉर्म है, यूनिवर्सल मॉरल स्टैंडर्ड है कि आपने क्या करना चाहिए, फेयर अपॉर्चुनिटी ऑफ हेयरिंग हर एक बंदे को वहाँ पे देना चाहिए वाइल इनिशिएटिंग एनी एक्शन अंडर दैट पर्टिकुलर लॉ। हो सकता है कि वो लॉ जो है वो आपको पावर देता है, आपको अथॉरिटी देता है कि आप क्या करें, पासपोर्ट जब्त करें। लेकिन जब आप पासपोर्ट जब्त करते हैं तो उसके पहले आपने क्या प्रोसीजर फॉलो करना चाहिए कि जो प्रोसीजर इज़ अ रिक्वायरमेंट ऑफ दैट मॉरल स्टैंडर्ड, दैट नेचुरल लॉ, वो अगर वहाँ पे आप नहीं करते हैं, इट कैन बी चैलेंज एंड इट कैन बी स्ट्रक डाउन ऑन द ग्राउंड ऑफ वायलेशन ऑफ प्रिंसिपल ऑफ दैट पर्टिकुलर नेचुरल राइट्स। एंड सो सम कॉमन मॉरल प्रिंसिपल्स
जैसे लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बोले कि दो प्रिंसिपल जो है जिसके बेसिस पे ये नेचुरल लॉ थ्योरी डेवलप हुआ है, एक है यूनिवर्सल ऑर्डर गवर्निंग ऑल मेन इक्वल, सारे ही लोगों को एक ही रूल वहाँ पे अप्लाई होता है जो सबके लिए एक होता है, जिसे इन अदर वे वी कैन से राइट टू इक्वालिटी। एंड सेकंड है जो बोलता है कि इनएलिनेबल राइट्स ऑफ ऑल इंडिविजुअल, जिसे आप बोलते हैं फंडामेंटल राइट्स, नॉन ट्रांसफरेबल राइट्स जो होते हैं वो सभी इंडिविजुअल को मिलते हैं। सो राइट टू लाइफ है, राइट टू इक्वालिटी है, प्रोटेक्शन फ्रॉम इलीगल अरेस्ट है, डिटेंशन है, देन ये जो सारे बेसिक राइट्स हैं जिसे आप फंडामेंटल राइट्स बोलते हैं, एंड द राइट टू इक्वालिटी दैट इज यूनिवर्सल ऑर्डर गवर्निंग ऑल मेन इक्वल, ये दो प्रिंसिपल जो है ये परमानेंट प्रिंसिपल माने जाते हैं, ये कभी भी चेंज नहीं होते हैं। मैन मेड लॉज में जब भी आप उस लॉ को अप्लाई करते हैं, उस लॉ को एनफोर्स करते हैं, तो वहाँ पे देखा जाता है कि ये दो बेसिक प्रिंसिपल्स वो मैन मेड लॉ वायलेट नहीं कर रहा है या कर रहा है। अगर कर रहा है तो ऑन दैट बेसिस इट कैन बी चैलेंज, एंड वो है दैट इज़ द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ, नेचुरल राइट्स। तो इसके बेसिस पे आप उस पर्टिकुलर लॉ को चैलेंज कर सकते हैं। तो ये थ्योरी है जो ये दो प्रिंसिपल के बेसिस पे एक्चुअली रिकग्नाइज होती है। और इसमें आप देखते हैं कि डिसओबीडियंस जो है वो स्ट्रांगली देखा जाता है, क्योंकि पॉजिटिव लॉ बोलता है कि लॉ मस्ट बी एक्सेप्टेड, डोंट इंक्वायर इनटू दैट पर्टिकुलर मोरालिटी, जस्ट एक्सेप्ट द लॉ एज इट इज़। तो जैसे लॉ है, लेजिस्लेशन सॉवरीन है, लेजिस्लेशन ऑथराइज है टू मेक दैट लॉ, और उन्होंने वो लॉ बनाया है, तो आपको क्या करना है, उस लॉ को एक्सेप्ट करना है। आप उसको चैलेंज मत करो कि ये मॉरल नहीं है, ये अच्छा नहीं है, ये बैड लॉ है, इसके बेसिस पे आप उसको चैलेंज नहीं करो। ऐसा पॉजिटिव लॉ बोलता है, लेकिन नेचुरल लॉ बोलता है वी हैव अ राइट टू डिसओबे एवरी बैड लॉ, जो भी बैड लॉ है, जो भी मॉरल स्टैंडर्ड से डेविएट करता है, उसको चैलेंज करने का राइट जो है वो अंडर द थियरी ऑफ नेचुरल राइट्स एंड द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ वो वहाँ पे अलवेज रिकॉग्नाइज होना चाहिए। और इसलिए आप देखते हैं कि जब भी फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट कोई भी लॉ आता है, तो यू हैव अ राइट टू फाइल द पिटिशन इन द सुप्रीम कोर्ट अंडर आर्टिकल 32 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, इन द हाई कोर्ट अंडर आर्टिकल 226 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑन द ग्राउंड ऑफ वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट। और ये इस थ्योरी का बेस है कि जिसमें जो भी ह्यूमन लॉज है, जो भी मैन मेड लॉज है और जो भी पॉजिटिव लॉज है, दे हैव टू इन कन्फर्मिटी विद द दैट पर्टिकुलर हाइस्ट मॉरल स्टैंडर्ड जो नेचुरल लॉ थ्योरी से हम रिकग्नाइज करते हैं। एंड सच पॉजिटिव लॉज इफ़ दे आर नॉट विथ दैट पर्टिकुलर हाइस्ट मॉरल स्टैंडर्ड देन दैट कैन बी डिसओबे, तो उसको अवॉइड नहीं करना, ये एज अ राइट वहाँ पे देखा जाना चाहिए, ये थ्योरी ऐसा बोलती है। और इसलिए आप देखते हैं कि यू डिड प्रोटेस्टेड अगेंस्ट एवरी सच लॉ विच आर इन और विच आर नॉट इन कन्फर्मिटी विद दैट पर्टिकुलर मॉरल स्टैंडर्ड्स और द मॉरल प्रिंसिपल्स विच ओरिजिनेटेड फ्रॉम द नेचुरल लॉ। एंड सो दिस इज ऑल्सो द वेरी बेसिक थिंग वी नीड टू अंडरस्टैंड इन द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ। नाउ जहाँ तक थियरी ऑफ नेचुरल लॉ की बात हम करते हैं, तो इसमें भी आप देखते हैं कि इट इज़ अ कंटिन्यूस, यू कैन से चेक और कंटिन्यूस असेसमेंट ऑफ ईच एंड एवरी पॉजिटिव स्टेप ऑफ एवरी गवर्नमेंट। जो भी गवर्नमेंट पॉजिटिव स्टेप लेता है, जो भी गवर्नमेंट पॉलिसी फ्रेम करता है, जो भी गवर्नमेंट लॉज बनाता है, उसको अगर आपको इवेल्युएट करना है, उसको वेरीफाई करना है, तो यू हैव टू टेक द हेल्प ऑफ द दिस पर्टिकुलर थियरी ऑफ नेचुरल लॉ। तो जहाँ पे हम बोलते हैं कि गवर्नमेंट कोई लेजिस्लेशन लेके आता है, लेकिन वो लेजिस्लेशन जो है वो अगर आप असर्टेन नहीं करेंगे, उसको अगर इवेल्युएट नहीं करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ दीज मॉरल स्टैंडर्ड्स, दे मे रिजल्टेड इनटू वायलेशन एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द सोसाइटी और द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी। तो इसके लिए
थियरी ऑफ नेचुरल लॉ जो है इट इज नथिंग बट अ वेरी चेक ऑन सच पर्टिकुलर पॉजिटिव लॉज और द पॉजिटिव ऑर्डर्स व्हाट इन अ पर्टिकुलर सोसाइटी डेवलप. तो जहाँ जहाँ पे मैन मेड लॉ है, जहाँ जहाँ पे लेजिस्लेशन कुछ लॉज बनाता है या कुछ एक्शन लेता है, तो वहाँ पे आप देखते हैं कि एप्लीकेशन ऑफ दीज पर्टिकुलर नेचुरल राइट्स राइटली यू कैन सी इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन. जैसे इन 1975 द पीरियड ऑफ इमरजेंसी, व्हाई वी आर सेइंग दैट वाज अ डार्क पीरियड ऑफ डेमोक्रेसी, बिकॉज जो नेचुरल राइट्स है, जो नेचुरल एलिमेंट्स है, जो नेचुरल लॉ है, उसको ही आपने अगर क्रश कर दिया, इफ़ यू आर नॉट रेडी टू एक्सेप्ट द वेरी फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजन, यू आर इम्पोजिंग द सेंसरशिप, यू आर नॉट अलाउिंग टू स्पीक टू द मेम्बर्स ऑफ द सोसाइटी, ये सारे अगर आपने रिस्ट्रेंट वहाँ पे सोसाइटी के लिए इम्प्लीमेंट किए, तो इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन जो नेचुरल लॉ बोलता है कि दिस इज अगेंस्ट द वेरी हायर मॉरल स्टैंडर्ड्स, द आइडियल्स व्हाट वी असर्टेन इन द सोसाइटी. एंड सो एवरी पॉजिटिव लॉ इट हैज़ टू सी दैट that positive law, they are in conformity with that particular highest moral standards. और इसीलिए हम देखते हैं कि जहाँ जहाँ पे ऐसे कुछ violations होते हैं, you take the example of even the Nazi regime जो हिटलर ने जर्मनी में किया, उसमें भी आप लर्न करते हैं कि एक highest immorality जब डेवलप होती है तो उसके अगेंस्ट जो है वो वहाँ पे वॉइस रेज होता है, एंड देन टू मेंटेन दैट स्टैंडर्ड, टू मेंटेन द मोरालिटी इन द सोसाइटी, पीपल विल स्टार्ट टू प्रोटेस्ट, पीपल विल स्टार्ट टू एजिटेट अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर गवर्नमेंट. जो बिकॉज जहाँ तक इमोरालिटी अगर एक पीक पर जाती है, इमोरालिटी अगर बहुत ही एक लिमिट क्रॉस करके जाती है, तो वहाँ पे लोग जो हैं वो उस गवर्नमेंट को फिर चैलेंज करते हैं, वहाँ पे रिवॉल्ट आता है, रिवॉल्यूशन आते हैं, और फिर वहाँ पे जो रिप्लेसमेंट बाय द स्टैंडर्ड, बाय द मॉरल स्टैंडर्ड्स, वो हम देखते हैं. दैट इज़ नथिंग बट द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ. इसमें फंडामेंटल राइट रिकॉग्नाइज होते हैं ये थियरी में, ये भी इसका एक कैरेक्टरिस्टिक आप बोल सकते हैं. एंड सो जो कंसेप्ट ऑफ फंडामेंटल राइट है, दैट कंसेप्ट ऑफ फंडामेंटल राइट इज़ एक्चुअली डिराइव फ्रॉम द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ. वो थियरी ऑफ नेचुरल लॉ से ही आया है. तो इसका मतलब क्या है, जो नेचुरल लॉ थियरी है दैट इज़ द वेरी बेस फॉर द कंसेप्ट ऑफ फंडामेंटल राइट. जैसे यूएस जो कॉन्स्टिट्यूशन अपनी बनाता है, तो उसमें दे इनकॉर्पोरेट द बेसिक टेनेंट्स ऑफ दिस पर्टिकुलर नेचुरल लॉ थियरी, और उसमें वो इवॉल्व करते हैं कि जो फंडामेंटल राइट है, राइट टू लाइफ है, राइट टू लिबर्टी है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, तो ये सारे जो एलिमेंट्स है दे इनकॉर्पोरेटेड इन दैट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन. एंड व्हेन दे मेड दैट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, दे एक्चुअली टेकन दैट फोर्स फ्रॉम द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ. एंड सो इन दैट सेम वे इन आर्स कॉन्स्टिट्यूशन वी incorporated the various fundamental rights, right to life, right to equality, prohibition of discrimination on the basis of caste, religion, sex, region, ये सारे जो characteristic हैं, right to life है, then freedom of speech है, freedom of expression है, then prohibition of illegal arrest है, detention है, prohibition of human trafficking है, तो ये सारे जो basic rights हैं, ये बेसिक राइट्स बेसिकली ये नेचुरल लॉ थ्योरी से ही आते हैं. एंड द वेरी फंडामेंटल राइट्स इट्सेल्फ, बिकॉज दीज आर द इनएलिनेबल राइट. इनएलिनेबल राइट का मतलब है नॉन ट्रांसफरेबल, जो किसी को ट्रांसफ़र नहीं किए जा सकते हैं. तो इसके लिए ये जो फंडामेंटल राइट का कंसेप्ट है, वी हैव टू सी दैट दीज फंडामेंटल राइट्स दे आर द प्रोडक्ट ऑफ द थ्योरी ऑफ नेचुरल लॉ.
Even the theory of natural law is contributed in the international law also. So international law को भी theory of natural law contribute करता है. Positivist ये मानते हैं कि international law ये law ही नहीं है, जैसे Austin है या Bentham है. They actually not accepted this particular international law as a law, क्योंकि वो मानते हैं कि भाई law अगर आप recognize करते हैं तो उसमें एक sovereign होता है जो उस लॉ को बनाता है. वंस अ क्राउन इज गिविंग अ कमांड देन दैट कमांड बिकम्स अ लॉ. लेकिन इंटरनेशनल लॉ में कोई ऐसा सॉवरीन नहीं है, देर इज नो एनी सच पर्टिकुलर अथॉरिटी, सॉवरीन अथॉरिटी हु कैन गिव द कमांड, क्योंकि इंटरनेशनल लॉ एक मोरालिटी है जिसके बेसिस पे हम कुछ ऐसे नॉर्म्स फॉलो करते हैं. एंड पॉजिटिविस्ट जो थे वो मोरालिटी को रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं इन द लॉ, एंड बिकॉज ऑफ दैट थिंग इवन दे नॉट एक्सेप्टेड द एग्जिस्टेंस ऑफ इंटरनेशनल लॉ. बट जहाँ तक हम इंटरनेशनल लॉ को अंडरस्टैंड करते हैं, वी हैव अ से इन आर फिलॉसफी दैट वसुदेव कुटुंबकम. तो इसका मतलब क्या है कि होल यूनिवर्स इज लाइक अ वन फैमिली, और इसमें हम अंडरस्टैंड करते हैं protection, equality for all living creatures on this planet. Jitne bhi living creatures hain, they should be saved, they should be protected, they should be nurtured. Ye wo philosophy hum Vasudeva Kutumbakam mein understand karte hain. Aur aaj hum dekhte hain ki international law bhi usi line pe to develop ho raha hai, ki jisme we are communicating to each other, we are transacting with each other. हम कमर्शियल ट्रांजैक्शन, दूसरे कम्युनिकेशंस, ट्रीटीज़, एग्रीमेंट्स, कन्वेंशंस, इससे और ज़्यादा एक दूसरे से कनेक्ट हो रहे हैं. एंड इंटरनेशनल लॉ भी आज की डेट में एक रियलिटी हो गया है कि जिसमें सारे देश किसी पर्टिकुलर ट्रीटी में जब आते हैं तो दे आर एक्सेप्टिंग दैट ट्रीटी एज अ वेरी मॉरल ड्यूटी ऑन देयर पार्ट. वो एक मॉरल ड्यूटी है, ऐसा करके वो उसको एक्सेप्ट करते हैं. एंड दैट इज फॉर एग्जांपल डेविएशन फ्रॉम यूजिंग द न्यूक्लियर वेपन अगेंस्ट ईच अदर. एक देश दूसरे देश के खिलाफ कभी भी न्यूक्लियर वेपन को यूज नहीं करेगा, ये आज की मोरालिटी है जो इंटरनेशनल लॉ ने वहाँ पे डेवलप की है. तो वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट कहीं ना कहीं इंटरनेशनल लॉ इज ऑल्सो connected with the this particular natural law or the theory of natural law. And so it is also one of the unique contribution of this particular theory, what we can see. Now theory of natural law and theory of natural rights, they develop simultaneously. Aisa nahi hai ki natural law pehle aaya aur uske baad natural right recognize hue, ya natural right pehle the aur uske baad natural law aaya. These two concepts, they develop simultaneously, hand in hand. So you have to understand that the theory of natural law and the theory of natural rights, they develop simultaneously in that particular their journey. And so when people's demands the right, the natural law is always there in support of their rights. So from the development of that Bill of Rights, Magna Carta, ये जो basic documents हैं जिसमें right to life, liberty develop किया गया है, recognize किया गया है, उसमें भी हम देखते हैं कि natural rights and the natural law both develop simultaneously. लेकिन इस theory के कुछ demerits भी हैं. तो demerits क्या हैं? जब भी हम morality को वहाँ पे understand करते हैं तो morality क्रिटिसाइज़ की जाती है ऑन द ग्राउंड ऑफ इट्स वेगनेस, क्योंकि मोरालिटी पर्सन टू पर्सन डिफ़र करती है, सोसाइटी टू सोसाइटी डिफ़र करती है. तो आप जो बोलते हैं कि ये यूनिवर्सल है और एक ही स्टैंडर्ड की है, वो वहाँ पे प्रूव नहीं होता है. बिकॉज आई हैव अ डिफरेंट मोरालिटी, मे बी यू पीपल हैव अ डिफरेंट मोरालिटी, बिकॉज यू मे सी अ पर्टिकुलर point in a different manner, I may see the particular point in a different manner.
So your morality, my morality can be differ from the each other. लेकिन natural law theory बोलता है कि there are certain universal standard और universal moral norms जो कि common है. तो ये common actually नहीं है, because your thinking, your reason, your understanding may differ from the another person or the another individual. So morality cannot be, we can't say that it is a particular norm which is common in all. Rather, it is different from each other. And so जहाँ तक natural law theory contend करता है कि ये moral principles जो है वो universal है, common है, और वो हर एक particular society में एक ही होते हैं, वो वहाँ पे prove नहीं होता है. That is actually wrong, and on this point the natural law theory always criticizes. Now जहाँ तक disobedience की बात हम करते हैं, जो natural law बोलता है कि positive law को वो disobedience आप कर सकते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि every positive law is immoral law. Every time it is not fair that you are questioning the positive law or man-made law on the basis of that particular immorality. क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है कि law should correct the standards of the society. Society के जो standards हैं, जो already एक particular manner में immoral हैं, उसको correct करने के लिए positive law की भी ज़रूरत पड़ती है, man-made law की भी ज़रूरत पड़ती है. तो अगर society ने कुछ ऐसे norms develop किए हैं जो norms actually at that particular point immoral है, against the very basic standards है, तो ऐसे में वहाँ पे positive law उसको correct कर सकता है. तो positive law not necessarily every time is illegal, and positive law not necessarily every time should be subject to disobedience by the people or by the society. कुछ ऐसे laws भी हो सकते हैं जो कि actually अच्छे manner में contribute करते हैं society को, और society को वो एक foundation देते हैं. जो human society, जो हम organized society की बात करते हैं, civilized society की बात करते हैं, उसको एक कॉन्क्रीट फाउंडेशन देते हैं जिसके बेसिस पे सोसाइटी और अच्छे से वहाँ पे रह सकती है. तो एवरी टाइम इफ वी आर चैलेंजिंग द पॉजिटिव लॉ ऑन द बेसिस ऑफ दैट पर्टिकुलर डिसोबीडियंस और द बैड लॉज, दैट इज़ आल्सो नॉट फेयर. तो इसके लिए भी नेचुरल लॉ थ्योरी को क्रिटिसाइज किया जाता है. नेचुरल लॉ थ्योरी लॉ एंड मोरेलिटी में कोई डिस्टिंक्शन नहीं करता है. नेचुरल लॉ थ्योरी, ये इसका कन्फ्यूजन है, कन्फ्यूजिंग पॉइंट है, ये क्लियर नहीं है. बिकॉज ये बोलता है कि लॉ जो है और मोरालिटी जो है ये एक ही है. दे आर एट सेम फुटिंग, दे आर एट इक्वल पैरेलल सेंस, वी हैव टू अंडरस्टैंड. लेकिन जहाँ तक लॉ एंड मोरालिटी की बात हम करते हैं, वो दोनों में डिफरेंस होना चाहिए. बिकॉज जो हम बोलते हैं कि मॉरल है, नॉट नेसेसरीली इट इज़ अ लीगल वन. एंड जो हम बोलते हैं कि लीगल है, दैट नॉट नेसेसरीली वो मॉरल ही होना चाहिए. लेकिन नेचुरल लॉ थ्योरी ये जो डिस्टिंक्शन है वो वहाँ पे नहीं करता है. दे आर अंडरस्टैंडिंग नेचुरल लॉ इन द वेरी बेसिक फाउंडेशन, दैट नेचुरल लॉ इज ऑलवेज develop around that principle of morality, and so there is no distinction between law and morality. तो ये जो हम understand करते हैं कि जो चोरी करता है, जो चोर है, वो उसकी morality है, उसको वो चीज़ सही लग सकती है, लेकिन हम उस चीज़ को accept नहीं कर सकते हैं. तो ये जो clarity है, जो ये differentiation है law and morality में, वो नेचुरल लॉ जो है वो वहाँ पे नहीं करता है, जिसके बेसिस पे भी इसको क्रिटिसाइज़ किया जाता है. जैसे मैंने आपको बोला कि इंटरनेशनल लॉ जो है वो एक मोरालिटी कंसिडर की जाती है, लेकिन
इन रियल सेंस इंटरनेशनल लॉ जो है वो लॉ ही नहीं है, क्योंकि इसमें कोई सॉवरीन अथॉरिटी नहीं है. देर इज नो सच सॉवरीन अथॉरिटी विच गिव्स दैट पर्टिकुलर लॉ. देर इज नो पिनल प्रोविजंस और देर आर वेरी लिस्ट पिनल प्रोविजन जिसका इन्फोर्समेंट इफेक्टिवली नहीं हो पाता है, बिकॉज डिफरेंट नेशंस हैव डिफरेंट कंडीशंस, डिफरेंट सरकमटेंसेस. एंड इफ अ पर्टिकुलर कन्वेंशन, पर्टिकुलर ट्रीटी, इफ दे आर नॉट फॉलोइंग, देन देर इज नो सच एक्शन विच कैन बी टेकन इफेक्टिवली अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर नेशन. एंड दैट वी कैन सी फ्रॉम द एन नंबर ऑफ सच पर्टिकुलर कन्वेंशंस. सो वहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन जो है, एनफोर्समेंट जो है इंटरनेशनल जो लॉ है उसका, वो हम लिस्ट मैनर में देखते हैं. लेकिन वही अगर कोई सॉवरीन अथॉरिटी होता है जो कमांड देता है और आपको वहाँ पे उसको फॉलो करना पड़ता है, तो ऐसे में जो ओबीडियंस है, जो अधेरेंस है, वो हम वहाँ पे इफ़ेक्टिवली जनरेट कर सकते हैं. और इस बेसिस पे इंटरनेशनल लॉ को हम, इंटरनेशनल लॉ को लॉ हम कंसिडर नहीं करते हैं. जहाँ तक नेचुरल राइट्स की बात हम करते हैं, दे आर नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ द स्टेट मशीनरी. जो स्टेट मशीनरी है उसके कंट्रोल में नेचुरल राइट्स जो है वो नहीं होते हैं. सो जब हम नेचुरल लॉ थ्योरी को ये अंडरस्टैंड करते हैं, तो कंसेप्ट ऑफ नेचुरल राइट्स जो है वो एक्चुअली डिराइव होता है फ्रॉम द नेचर. एंड जब हम नेचर से वो डिराइव होता है ऐसा मानते हैं, तो दे आर अबव द दिस पर्टिकुलर स्टेट मशीनरी. तो स्टेट मशीनरी जो है वो उसको रेगुलेट नहीं कर सकता है, वो उसको कंट्रोल नहीं कर सकता है. एंड जब हम ये मानते हैं कि दे आर अबव दैट पर्टिकुलर स्टेट मशीनरी, दैट कैन लीड टू द क्योटिक सिचुएशन इन द सोसाइटी और इन द लीगल सिस्टम. तो वहाँ पे हम मानते हैं कि ऐसे अगर हमने अंडरस्टैंड किया कि कुछ ऐसे राइट्स हैं जो नेचुरल राइट्स की कैटेगरी में हम इसको काउंट करते हैं, जो कि स्टेट मशीनरी के बियॉन्ड होते हैं, दे आर नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ स्टेट मशीनरी, तो कभी कभी सोसाइटी में जो है वो क्योस तैयार होने के चांसेस वहाँ पे ज़्यादा होते हैं. तो अगर फार्म लेजिस्लेशन के लिए फार्मर्स प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो वो कौन से ग्राउंड पे प्रोटेक्ट कर रहे हैं? ऑन द ग्राउंड ऑफ नेचुरल राइट्स. उनको कुछ नेचुरल राइट्स है, इस ग्राउंड पे वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं. एंड दे आर कंसिडरिंग दीज राइट्स, दे आर अबव द स्टेट कंट्रोल, एंड बिकॉज ऑफ दैट दे हैव राइट टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर लॉज. तो ऐसे अगर हमने नेचुरल राइट्स को रिकॉग्नाइज किया, तो सोसाइटी में क्योस आता है, सोसाइटी में रिवॉल्ट आता है, एंड देन वो सोसाइटी जो है वो डिस्टर्ब सोसाइटी करके रिकॉग्नाइज होती है. इसलिए ये जो थ्योरी ऑफ नेचुरल लॉ एंड नेचुरल राइट्स है वो कभी कभी क्रिटिसाइज भी की जाती है ऑन दिस पर्टिकुलर पॉइंट. नाउ जहाँ तक नेचुरल लॉ थ्योरी की बात हम करते हैं, एंड रिकॉग्निशन ऑफ थ्योरी ऑफ नेचुरल लॉ इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, तो उसमें आप देखते हैं कि जुडिशरी जो है वो बहुत सारे ऐसे केसेस, और उसमें बेसिक जो केस लॉ है मनेका गांधी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, जो एक्सप्रेसली रिकॉग्नाइज करता है दिस पर्टिकुलर थ्योरी ऑफ नेचुरल लॉ. क्योंकि पहली बार इन द जुडिशियल हिस्ट्री ऑफ इंडिया जो हम ड्यू प्रोसेस क्लॉज जिसे आप बोलते हैं, वो ड्यू प्रोसेस क्लॉज जो है वो मनेका गांधी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया में पहली बार सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉग्नाइज किया. सुप्रीम कोर्ट एक्सप्रेसली एक्सेप्टेड द प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल लॉ, द प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल राइट्स इन मनेका गांधी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया. इसके अलावा जो बेसिक पार्ट 3 है फंडामेंटल राइट का, उसमें राइट टू इक्वालिटी, प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, राइट टू लाइफ, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, ये जो बेसिक प्रोविजंस हैं, ये बेसिक प्रोविजंस उसी हायर मॉरल स्टैंडर्ड को इनकॉर्पोरेट करते हैं इन द नेम ऑफ फंडामेंटल राइट्स इन आर कॉन्स्टिट्यूशन. एंड सो जब भी नेचुरल लॉ थ्योरी इन आर कॉन्स्टिट्यूशन, दैट इज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, आप रिकॉग्नाइज करते हैं, तो पार्ट 3 को आपको वहाँ पे
अंडरस्टैंड करना पड़ेगा. तो राइट टू इक्वालिटी आर्टिकल 14 ने दिया है. प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन फ्रॉम आर्टिकल 15 टू 18 आप रीड करते हैं. बेसिक फ्रीडम्स जो है आर्टिकल 19 से आप रीड करते हैं. राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी आर्टिकल 21 में आप रीड करते हैं. प्रोहिबिशन ऑफ इलीगल अरेस्ट एंड डिटेंशन आर्टिकल 22 आपको देता है. 23-24 जो है प्रोटेक्शन अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, प्रोहिबिशन ऑफ ह्यूमन ट्रैफिकिंग के बारे में बोलता है. देन 25-28 आपको फ्रीडम ऑफ रिलीजन देता है. 32 जो है वो एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट, आर्टिकल 32 टॉक्स अबाउट रीट ज्यूरिसडिक्शन. तो ये सारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो जो हम बोल रहे हैं कि कुछ स्टैंडर्ड नॉर्म्स जो होते हैं, मॉरल नॉर्म्स जो होते हैं, वो वहाँ पे सिस्टम में होने चाहिए. ये वही नेचुरल लॉ और नेचुरल राइट की फिलॉसफी जो है वो आप फंडामेंटल राइट में रीड करते हैं. एंड बिकॉज दीज हाइस्ट मॉरल स्टैंडर्ड्स दे आर बियॉन्ड द रीच ऑफ द मैन. तो ये जो हम सिस्टम हमने बनाई है जिसमें लेजिस्लेशन है, जुडिशरी है, एग्जीक्यूटिव है, तो इन्होंने क्या करने चाहिए, वो मॉरल स्टैंडर्ड नॉर्म्स को जो है वो रिस्पेक्ट करना चाहिए, उसको रिकॉग्नाइज करना चाहिए, उसको एनफोर्स करना चाहिए, बिकॉज दे आर अबव दिस पर्टिकुलर पॉजिटिव ऑर्डर. ये जो पॉजिटिव ऑर्डर, ये जो मैनमेड ऑर्डर है जो हमने यहाँ पे बनाया है कि हमने लेजिस्लेचर बनाया, पार्लियामेंट बनाया, जुडिशरी बनाई, एग्जीक्यूटिव बनाया, हमने कॉन्स्टिट्यूशन भी बनाया, लेकिन ये कुछ हायर मॉरल स्टैंडर्ड जो है ये बियॉन्ड दैट रीच ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉजिटिव ऑर्डर है, और इसलिए सबने इसको क्या करना चाहिए, अधेर करना चाहिए, सबने इसको रिस्पेक्ट करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए. और इसीलिए जब भी आप ऑन द ग्राउंड ऑफ फंडामेंटल राइट रीट पिटिशन फाइल करते हैं तो इट इज़ अ वेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट टू हियर यूअर पिटिशन. एंड इफ देर इज़ अ वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट दे सपोज टू गिव द जस्टिस इन दैट पर्टिकुलर वायलेशन. सो दिस इज ऑल अबाउट इन शॉर्ट द थियरी ऑफ नेचुरल लॉ व्हाट वी स्टडी इन आवर सिलेबस. सो आई थिंक वी stop here with this theory of natural law. Thank you.